लहसुन दोस्तों सर्दी खांसी जुकाम से लड़ने में काफी ज्यादा मददगार होता है और इन्फेक्शन के खतरे को भी कम करता है। रिसर्चर्स बताती है कि गार्लिक के अंदर एंटीवायरल प्रॉपर्टीज भी होती है, यानी ये बॉडी को तरह तरह के वायरस जो कि बदलते मौसम के अंदर फैलते हैं उनसे भी शरीर को बचाता है। तो अगर आपकी इम्यूनिटी कमजोर है और अगर आपको बार बार इन्फेक्शन होते रहते हैं, सर्दी खांसी जुकाम होता है, बुखार बार बार आता है, ऐसे में गार्लिक का सेवन आपके लिए रामबाण औषधि है, क्योंकि इससे आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, इन्फेक्शन जल्दी दूर होंगे और आप ज्यादा हेल्दी रहेंगे। इस तरह की और हेल्थ संबंधी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल विद्या वेदा को फॉलो कर लें।